आप हर म्यूजिक पे डांस कर लेते हैं? तो अगर मैं खंग दूं तो भी डांस कर लूं? रिक्शे की फटपटी पे भी? बिल्कुल, खबरों पे भी। अच्छा, तो वैसे इतना अच्छा काम कर रहे हैं आप, ज़रा डिफरेंट है। और आज आप मैं आपको ये बताऊं कि ये न्यूज़ चैनल है। जी। आज मैंने आपको खबरों के ऊपर भी डांस करवाना है। ठीक हो गया। और यही टास्क है, आप कर लेंगे? बिल्कुल है ना? कर लूँगा। तो ठीक है, कितने साल से कर रहे हैं आप? मुझे तकरीबन हो गए ये को 22-21 साल हो गए। 22-21 साल? तो उम्र आपकी तो खुद ही 22-21 लगती है। बड़े हैं। 24 बस, तो ठीक है। बस 4-5 साल की उम्र से शुरू हो गए थे। तो आए मैदान में, ये मैदान आपका है जुनैद भाई, आपको शर्म ना आई? नहीं, बिल्कुल।